थिंक कैन गेट स्टार्टेड एंड पीपल कैन ज्वाइन लेटर आल्सो। अभिषेक, गगन छोटा खालन, यस यस गगन प्लीज छोटा खालन स्मॉल बोल रहे इंट्रोडक्शन थे। फ्रॉम योर साइड। मायसेल्फ अभिषेक कुमार, को फाउंडर ऑफ एन। ओके थैंक यू। अतुल सर प्लीज सर स्मॉल इंट्रोडक्शन। ओके लेट्स गो टू दीप्तांशु। हेलो, सो मायसेल्फ दीप्तांशु सामंत, आई एम अ स्टूडेंट ऑफ केआईटी यूनिवर्सिटी थर्ड ईयर। सो दैट्स माय इंट्रोडक्शन, नॉट मच, थैंक्स। उज्जवल सिंह। हेलो एवरीवन, आई एम उज्जवल सिंह एंड आई एम पर्सुइंग बीकॉम फ्रॉम यूनिवर्सिटी ऑफ अलाहाबाद। थैंक यू। ओके थैंक यू। सो माय नेम इज विशाल एंड आई एम द फाउंडर ऑफ लर्निंग वाइल ट्रैवलिंग एंड वी डू दिस session Monday to Friday at 10 p.m. to discuss about various startup case studies and business related topics. Okay, so today's topic is IPL. okay, so let's go one by one and understand ki what they think of IPL, kya sochte hain IPL ke bare mein, kya hai kya nahi hai. Abhishek, kya lagta hai kya hai ye IPL? I get that one. पैसा पैसा कमाने का, पैसा कमाने का धंधा है। 90% और 10% मतलब गलती से छोटा छोटा जो टैलेंट छुपा रहता है वो उसको मतलब आईपीएल से मौका भी मिलने का चांस रहता है। ओके तो 10% अच्छा धंधा है पर 3% को बनाया गया था और लेकिन टैलेंट हंट है 90% बिजनेस है। पर जब वो बनाया गया था 90% टैलेंट के लिए, अच्छा उल्टा था। ओके लेकिन हो गया मतलब। श्योर श्योर या ओके, अभी आते हैं थोड़ा सा डिटेल डिस्कशन पे। दीप्तांशु, व्हाट्स योर फर्स्ट इनिशियल गेस सो आईपीएल? आईपीएल I think also same as Abhishek, like it's a, like money making business pura ka pura. Usme like from sponsorship to the team owning person, jo team own karke sabhi log is paise ke piche hi bhagte hai. Isme koi talent ka matlab already obviously cricketer ke point ke hisab se to talent ka ek ye hai hi, lekin actually jo organizer log jo hote hai jo team own karke and jo baki jo sab hota hai to sab हम लोग कोई पैसे के पीछे ही, तुम अच्छे डील दे रहे हो तो ठीक है, तो बस सही। ओके उज्जवल। यस सर, आई थिंक आईपीएल आई थिंक बना ही था शायद पैसे के लिए मेरे हिसाब से, और पैसे कमाने के, लाइक मैक्स डूब रहा था, मतलब कि उनको मेल नहीं रहा था कोई मीडिया राइट वाला, तो मैक्स डूब रहा था तो उन्होंने मीडिया राइट वगैरह दिया था और अच्छा खासा प्रॉफिट कमा भी रहा है मैक्स, अभी आप देख रहे हैं। और जो उन्होंने ग्लैमरस जिंदगी दिखाई हुई है ना मैक्स में, मतलब आईपीएल के अंदर, वो आई थिंक इंस्पायर बहुत करता है। दैट्स व्हाई आईपीएल इट्स गोइंग वेरी वेल एंड मोस्ट आई थिंक और भी लीग्स स्टार्ट हो गए हैं उसी की वजह से, लाइक आई थिंक फुटबॉल में भी लीग स्टार्ट हो गया है, कबड्डी में हो गया है एंड बैडमिंटन में भी हो गया, वहाँ पे भी डिफरेंट डिफरेंट एक्टर्स एक्ट्रेसेस पॉलिटिशियन एवरीवन आर कम। या ओके okay Saurav, you joined just a brief introduction and then your initial take on IPL. Good evening sir, good evening everyone. Myself Saurav Sao and I am from Cuttack. I am pursuing BTech in KIT University. I am currently at third year in branch electronics and telecommunication. So sir, can I talk about IPL? yes please. Okay, so as we know, IPL, Indian Premier League, so it is one of the richest franchise in the world, you can say. So I think it is the best platform for the youngsters, that young cricketers, because 90% of youngsters play cricket in India. So cricket is just a passion. So I think it is the best platform for the youngster. Apart from that, it is, as people say, that it is also for money making, like different young players, they make money from this IPL.
different teams franchise buy them. So I think it is one of the best opportunities for youngsters to perform and give their talent. Okay. So I think we are all agreeing that it's part of it is business and part of it is maybe a talent hunt or giving a boost to the people who are cricket passionate. And like Saurav was saying, a lot of people, 90% of the people also play or like cricket in India. So IPL was sort of a need to meet their demands of entertainment in lot of ways, right? ठीक है, तो ये एक और question. Okay, Diksha has joined. Diksha, so we are discussing IPL. So maybe you can introduce yourself quickly and just give a brief about what you think about IPL. Sure, sir. Hello, everyone. This is Diksha. Yeah. I'm from Calcutta and I'm currently pursuing BCom honors at St. Xavier's College and looking forward to this meeting. Yeah. What do you think of IPL? क्या लगता है IPL में क्या है क्या नहीं है? So I think it's fun. Honestly, like I do not really follow cricket a lot, but I definitely know the teams and it's fun. I really like the part of the auction, basically, you know, when the bidding happens and for players. So that's something which really attracts me. The news, you know, this person was actually bought for this much. So that's something that I really enjoy. So one question I have for you, especially as you are a female also, if this IPL was for females, would you stick? Yes, sir. Will you still like this bidding for female players? Or you would see that as a bit of a disrespect to the female community? Well, sir, I think when you're playing, you actually, the male or female doesn't matter. You actually see yourself as a player. So I think, you know, when you're like, you actually just know yourself as a player and not what your gender is, according to me. So I do not think that it's at all disrespectful. So because if that happens for males, then why not females? I mean, they're also players, right? So they'll represent something. But this bidding thing, you know, like news aata hai ki isko ye itne mein bik gaya hai, isko itne mein khareed liya gaya hai. You know, that whole line looks a bit cheesy at times. Do you think that's cheesy or that's okay to use a line like this? Koi itne mein bika. Well, sir, when we are speaking in Hindi, the line does not look very respectful. But if we actually just say it in English, or I mean, just say it in English, I think it's okay. I mean, like, big gya is not. Isn't it like, with all the abusive words in lot of ways? English, it becomes okay. Hindi, it becomes very gross for a lot of people. Yeah, okay. Right, let's hear from other people. This is the problem with translation. So, yeah, sure. Yeah, sure. Saurav, what do you think, I mean, about this? Sir, I want to add a little bit that IPL is not just about that match or something, but it is also exposing young talents to... Sorry, sir, for the disturbance. I think that IPL is all about exposing young talent to foreign players. Like they can share their experience, sports experience from them, so they can enhance their performance. I think that is also a part of that. Sure. Okay. Atul sir, you think you got disconnected? Please, a small introduction from your side and your take on IPL, please. Hi, namaste everyone. My name is Atul Kumar and I'm a co-founder of Ren Ventures. I'm based in San Jose, California. And on this question today of IPL, I feel all sports, in any sports, there should not be any discrimination based on gender, age, sex, religion, whatever. So be it in dressing code, be it in the compensation they get, people should get a fair price based on the market value and the merit and not based on the this demographic information. So, Atul sir, the question was on that, you know, auction, the way
you know, people are auctioned, that let's say, you know, somebody got sold for X amount. Do you see that as a disrespect to people, calling that they are sold for such amount? Language, some people might have problem with, but I personally don't have a problem, because at the end of it, we are all in the market available for sale. Mm-hmm. Language use is different. So sometimes in a contract, a McKinsey wins the prize and Accenture or Deloitte doesn't. But again, they're all being, the project is available and the highest bidder gets the prize. So just like in IPL, it happens in the job market, it happens pretty much everywhere. Yes. Okay. Ujwal, you have wanted to say something, please. Yes, sir. जो आपने बोला ना, it's a disrespect toward कि किसी को आप sale और buy कर रहे हो. तो I don't think so. किसी human को, sir, interview में भी I think sale और होता ही है. मतलब लोग अपने आप को बेच रहे होते हैं interviewer के सामने. तो ये भी तो I think disrespect हुआ, but we are accepting this in our society. That's fine. Yeah, I mean, I think like Atul sir was saying, na, ki wo jo language use ho jata hai ya whatever, you know, that lowest bidder wins ya highest bidder wins, and this player got sold for such a such amount. So about that, I was, you know, trying to take a view ki aise bolna chahiye ya kuch aur bolna chahiye. I mean, like, what do you think? That's the question. No, sir. Matlab, ye, I think unki strategy ho gayi hai. Matlab, sale. Matlab, tumhe koi company hire kare aur bole ki maine tumhe khareed liya hai. To does it sound good, or do you feel good about it, or do you feel a bit bad about it? ये बुरा लगने वाली बात है, but उन्होंने ऐसा surrounding, ऐसा nature create किया है, but जो सुन रहा होता है, like मैं सुन as a audience, मेरे सामने कोई बोल रहा है Mr. X को Mr. Vishal ने खरीद लिया है, तो मुझे थोड़ा अच्छा लगेगा. तो they are creating for audience, not for just people. तो उनका प्रोडक्ट ही ऐसा है कि लोगों को इंस्पायर करने का, और लाइक चीयर्स गर्ल्स वो जिस टाइप से वो लाते हैं, एंड एक्ट्रेस जो भी होती हैं, लाइक प्रीति जिंता है, वो अपने टीम मेंबर्स से गले मिलती है. और इवन एक दिन मुझे टीवी में दिखा रहे थे, क्या नाम है, युवराज सिंह उनको प्रपोज कर रहे थे. तो ये सब चीजें उनकी एक टेक्निक टाइप की है कि वो, मतलब कि जो मार्केटिंग असली वाली जिसे बोलते हैं, वो आई थिंक आईपीएल करता है. और इससे आई थिंक बिजनेस की स्ट्रेटजीज आई थिंक उनसे सीखनी चाहिए. दैट माय पॉइंट. एंड ऑक्शन वाला इज आल्सो अ गुड सर, मतलब कि आप ऐसे इंटरव्यू में भी कर सकते हो, क्रिएट्स अ सेंसेशन काइंड ऑफ सेंसेशन, वोटिंग आउट और ऐसा कुछ, और कंट्रोवर्सी वगैरह जो होती रहती है आईपीएल वगैरह के, और उनके एडवर्टाइज जो होते हैं, जो ओपनिंग होती है, उनकी ओपनिंग देखने लायक होती है. और जो आई थिंक वहां पे प्रेजेंट है, उनके लिए तो मतलब पूरा पैसा वसूल टाइप की ओपनिंग होती होगी. हम तो टीवी से ही ऑलमोस्ट एक सिनेमा का ग्लैमर का माहौल रहता है, लाइक काइंड ऑफ अ ब्यूटी कॉन्टेस्ट मूवी प्रीमियर समथिंग लाइक दैट. और सर, मतलब इन लोग कनेक्ट भी तो करते हैं, मतलब हर जगह हर एक टाइप के पर्सन आते हैं, पॉलिटिशियंस भी आते हैं, बिजनेसमैन भी आते हैं, बॉलीवुड्स भी आते हैं, क्रिकेटर्स वगैरह तो होते ही हैं. तो इस टाइप की चीजें कहीं पे होती नहीं है ना, मतलब देखा जाए तो इंडिया में. तो दैट्स इज आल्सो, और लोग अपना काम भी निकालते हैं, मतलब दोस्ती वगैरह भी हो पाती है इसी की वजह से. कहां अभिषेक, व्हाट्स योर टेक ऑन, तुम्हें क्या लगता है सब जो भी थोड़ा डिस्कस हुआ लास्ट 5 मिनट्स में? यस, मेरे को तो बस यही लगता है कि अच्छा तो उन्हें नहीं लगता है कि कोई किसी को खरीद रहा है, लेकिन लोगों के पास ऑप्शन क्या है? पैसा पे बहुत आदमी पिक जाता है, मैक्सिमम आदमी बिकने के अलावा ऑप्शन है, एंटरप्रेन्योरशिप आओ हम लोग का कम्युनिटी ज्वाइन करो, लेकिन जो सबसे नहीं हो पाएगा, एंटरप्रेन्योर मेरे ख्याल से नहीं बिकता है. एंटरप्रेन्योर भी बिकता है या बेचता है, जो उसका कंपनी शेयर बिकता है इन अ वे. नहीं नहीं, शेयर बिकता है, वो खुद नहीं बिकता है. जैसे आप सुनते होंगे युवराज सिंह को 2 करोड़ में खरीदा गया, तो ये नहीं सुनते होंगे कि मुकेश अंबानी को खरीदा गया. मुकेश अंबानी के शेयर खरीद सकता है, मुकेश अंबानी को कोई नहीं खरीद सकता है. अगर वो अपने आप को बेच दिया तब वो बिकाऊ हो गया. वही है.
अतुल सर आप क्या बोल कुछ बोलना चाहते हैं? एक पॉइंट ऐड करना चाहेंगे अभिषेक जी के पॉइंट पे कि ज्यादातर आजकल एंटरप्रेन्योरशिप का डिस्कशन आप सुनते हैं, इस स्टार्टअप को उसने खरीद लिया, उस वीसी से फंडिंग मिल गया 10 मिलियन 20 मिलियन या इतना करोड़ में खरीद दिया, और आपका आवाज कट रहा है क्या? सर आप वीडियो अपना ऑफ कर दीजिए तो आपका बटर चलेगा ऑडियो। नहीं आई थिंक मे बी सम इंटरनेट इशू है आज उनका। एनीवे ओके दीप्तांशु लेट्स हियर फ्रॉम यू फर्स्ट इन मीनवाइल बताओ व्हाट डू यू थिंक अबाउट ऑल दिस खरीद बिक्री एंड एटसेट्रा। हां सो आई सर आई गेस हां डिस्कनेक्ट हो गया था। तो मैं जो बोल रहा हूं कि एंटरप्रेन्योर्स भी बिकाऊ होते हैं लाइक एनी अदर थिंग्स, प्लेयर्स भी एंटरप्रेन्योर्स ही होते हैं। किसी प्लेयर को युवराज सिंह को धोनी को अगर खरीद रहा है कोई, तो कल को कोई एंटरप्रेन्योर को भी खरीद सकता है कि ये तुम्हारे एंटरप्रेन्योर हो अभिषेक कुमार, तुमने इतना अच्छा कंपनी बनाया बिमल बॉट जनता, तो उधर से एलोन मस्क बोलेगा कि ये तो बहुत अच्छा लग रहा है मुझे IoT फील्ड में कुछ करना है, तो अभिषेक 100 करोड़ में कैसा रहेगा? तो चलाओगे तुम ही कंपनी, चलाओगे अभिषेक कुमार तुम ही चलाओगे? नहीं नहीं उसका ओनरशिप रहेगा एलोन मस्क के पास या जो भी? नहीं नहीं यहाँ पे हम मतलब थोड़ा करते हैं, देखिए इन्वेस्टमेंट का मतलब ये नहीं होता कि खरीद लिया, और कंपनी खरीदना मतलब ये नहीं होता है कि उसको खरीद लिया, उसका शेयर ले सकता है ठीक है, और अगर कोई अपना 100% शेयर बेच रहा है तब वो बिकाऊ हो सकता है, लेकिन जब तक उसके पास उसका 1% भी है ना, तो वो उसके कंपनी को खरीदा है, उसको नहीं खरीदा है। और जॉब में ये एक्चुअली नहीं लैंग्वेज का है। हाँ लैंग्वेज कंपनी खरीदा आपको खरीदा नहीं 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 दोनों दो चीज है। नहीं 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 दोनों दो चीज है मेरे ख्याल से। जैसे मान के चलिए कि नहीं नहीं एक एग्जांपल दे दें कि 8 घंटा कोई जॉब कर रहा है, तो जिस तरह आपका मालिक बोलेगा कि ये करना है वो करना है, तो उसके अनुसार आपको नाचना है ठीक है, तो उस केस में वो आदमी को खरीद लेता है बोल सकते हैं। अभिषेक जी को तो मान लीजिए कि ये जो मान लीजिए कि आपने अपने कंपनी स्टार्ट की, आपका स्टार्टअप खूब अच्छा चल रहा है, कोई और बड़ा इन्वेस्टर या दूसरी कंपनी, मान लीजिए कि जेफ बेजोस अमेज़न वाला या एलोन मस्क टेस्ला वाला, उन लोगों ने कहा कि अभिषेक आपकी कंपनी अच्छी कर रही है, सब कुछ अच्छा कर रहा है और हम खरीदना चाहते हैं आपकी कंपनी को, तो आपकी कंपनी खरीद रहा है, तो उस कंपनी के अगर सोलो प्रोप्राइटर आप ही अगर ओनर हैं या मेजोरिटी स्टेक होल्डर आप ही हैं, तो कंपनी को तो खरीद रहा है, साथ ही वो आपको भी खरीद रहा है, क्योंकि अल्टीमेटली चूंकि उसके पास मेजोरिटी स्टेक होल्डर है तो वो भी डिसाइड करेगा कि आप क्या करो क्या नहीं करो, ये प्रोडक्ट बेचो ये नहीं बेचो, कैसे आपका मार्केटिंग होगा, तो बहुत सारा डिसीजन मेकिंग आपके इन्वेस्टर के हाथ में चला जाएगा, तो उस सेंस में आप मेरे ख्याल से आप बिक गए इन अ पार्टली पार्टली बिक गए एटलीस्ट, पूरा नहीं बिके। नहीं नहीं पूरा नहीं बिके, फिर हम वही बात करेंगे कि कंपनी को बेचना और खुद को बेचना दोनों में बहुत का फर्क है मेरे ख्याल से। क्योंकि जब कंपनी बिकता है तो वो कंपनी एक आदमी का से नहीं चलता है, उसके साथ बहुत सारे आदमी होते हैं, पूरा एम्प्लॉय भी बिक जाता है साथ साथ, साम्राज्य इसको हम बोलते हैं। अरे तो सर आप कितना आप कितना भी बोलिएगा तो जॉब वाले के खिलाफ ही रहेंगे जी, मेरा आदत बन गया है, क्या कीजिएगा। दीप्तांशु व्हाट्स योर टेक ऑन दिस होल बाइंग सेलिंग पीपल थिंग? आर यू देयर दीप्तांशु? ओके मेबी ओके प्रीति हैज जॉइंड। प्रीति प्लीज गिव योर ओपिनियन ऑन दिस, यू नो पीपल गेट बॉट इन IPL विद हाईएस्ट बिडर या जो भी लोएस्ट बिडर, व्हिचएवर वे थिंग्स आर, डू यू सी दिस एज अ डिसरेस्पेक्ट टू ह्यूमन आइडेंटिटी? ऑलमोस्ट मुर्गा मुर्गी खरीदने जैसा हो गया क्या?
प्रीति आर ओके आई थिंक वी नो अच्छा उज्ज्वल कुछ सबका हो गया था आई थिंक बाकी लोग का सर मेरा यही बोलना था कि आई थिंक दुनिया में हर चीज होती है बिकने और खरीदने के लिए बात लोगों को बुरी लगे कोई भी हो मतलब एंटरप्रेन्योर हो या पॉलिटिशियन हो उसको शुगर कोटिंग करके बोलना है केवल हाँ मतलब बिल्कुल मैं छोटा सा एग्जांपल देता हूँ लाइफ इंश्योरेंस वाज नोन एज डेथ इंश्योरेंस इनिशियली और बिका नहीं वो जब डेथ इंश्योरेंस से उसका नाम लाइफ इंश्योरेंस हो गया तो बिक गया तो आप किस चीज को कैसे बोलते हैं इट कैन मैटर अ लॉट एट टाइम्स ठीक है इन देयर सर तो सर डू यू एग्री और डिसएग्री और ना बिल्कुल बिल्कुल एग्री करता हूं कि और मैं अभिषेक जी के उस एम्प्लॉय वाले क्वेश्चन से इसको रिलेट करता हूं कि मैं एम्प्लॉय के रूप में किसी कंपनी को ज्वाइन किया तो कंपनी के अंदर उस कंपनी के तनख्वाह पे मेरा जीना मरना लिखा है और मुझे तो मैं बिकी गया और अगर मैं एंटरप्रेन्योर भी हूँ तो किसी बड़े एंटरप्रेन्योर ने मुझे खरीद लिया मुझमें इन्वेस्ट कर दिया मान लीजिए तो कल को मुझे हर काम के पहले ये सोचना पड़ेगा कि ये हमारे जो बड़े जो इन्वेस्टर हैं जो या जिन लोगों ने हमारे जो सबसे बड़े क्लाइंट हैं जो भी हैं जिनके थ्रू बिजनेस चलता है तो उनको ये बुरा लगेगा तो करना चाहिए नहीं करना चाहिए तो आपको क्या सही लगता है गलत लगता है बाद की बात है पर आपके जो सबसे बड़े जो इन्वेस्टर हैं या सबसे बड़े जो क्लाइंट हैं उनके हिसाब से आपको नाचना पड़ता है तो जैसे कि आईपीएल में आप शाहरुख खान को युवराज सिंह को प्रीति जिंटा को नचाइए और एंटरप्रेन्योर को आपके इन्वेस्टर और आपके क्लाइंट नचाते हैं क्लाइंट बोलते हैं कि अभिषेक ये जो बनाए हो ना तुम प्रोडक्ट ये थोड़ा ब्लू कलर का ये काव जो बनाए हो ब्लू कलर का नहीं ये रेड रेड कलर का पसंद है हमको जो है ना हम मातिसता हैं जो क्या नाम है उनका सॉफ्ट बैंक के सीईओ हैं तो वो बोलेंगे कि नहीं हमको ये तुम्हारा ब्लू कलर का लोगो नहीं लाल कलर का लोगो चाहिए तो एंटरप्रेन्योर को लाल कलर करना पड़ेगा क्योंकि उनके सबसे बड़े क्लाइंट सबसे बड़े इन्वेस्टर की वही मर्जी है ये अरे अतुल सर एंटरप्रेन्योर के पास बचता क्या है एक एक आत्म संतोष थी तो वो बचता है कि हाँ भाई हम कुछ अलग कर रहे हैं अच्छा कर रहे हैं नहीं तो एक चीज हम लिखे भी थे कि एक स्टार्टअप और एंटरप्रेन्योर जितना हंसता है ना समझिए उसके अंदर उतना ही दर्द भरा है विशाल सर को देख कर तो बहुत ज्यादा ही मुस्कुरा रहे हो क्या कह मैं सही बात है और अतुल सर को देख कर और ज्यादा क्योंकि वो लिखते भी हैं आई एम ए फेल सीरियल एंटरप्रेन्योर तो लगता है सीरियल फेल एंटरप्रेन्योर तो लगता है जितना ही हंसते हैं उतना इनका दर्द निकलता होगा मेरे साथ भी होता है कि मतलब हम जब भी हंसते हैं तो समझिए अंदर कुछ भरा हुआ है चल रहा है दिमाग में कैसे कैसे करके अपने किसको आप किस किस जॉब वाला को बर्बाद करना है हम तो चाहते हैं कि पूरा इस जॉब का संतरण मिटा दे दुनिया से बात बोले तो नहीं नहीं जॉब का संतुलन कभी मिटेगा नहीं क्योंकि एंटरप्रेन्योर को भी जॉब चाहिए ना जॉब मतलब जॉब वाले लोग चाहिए तो वो भी अपने लिए जॉब क्रिएट कर रहे हैं अभिषेक जी के इस पॉइंट पे हम एक ऐड करना चाहेंगे बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बोले कि जिस डायरेक्शन में दुनिया जा रही है तो उस डायरेक्शन से पूरी दुनिया में 90% लोग एंटरप्रेन्योर ही हो जाएंगे जॉब में भी कंपनी जो आपको सैलरी देगी तो सैलरी अभिषेक कुमार आपका सैलरी 1 करोड़ लेकिन आपका जो बोनस है इंसेंटिव है वो 9 करोड़ है तो आपको 1 करोड़ चाहिए तो आप एम्प्लॉय के रूप में काम अच्छा से कीजिएगा और आपको 10 करोड़ चाहिए तो 9 करोड़ और बोनस तो आपको एंटरप्रेन्योर की तरह काम करना पड़ेगा धंधा बढ़ाना पड़ेगा सेल्स लाना पड़ेगा जो भी करना पड़ेगा तो एम्प्लॉयज को भी एंटरप्रेन्योर बन जाएगा और प्लस दूसरी बात है एम्प्लॉयज के जो कंसल्टेंट हायर करते हैं तो कंसल्टेंट क्या हो गया वही हो ना कि जॉब हटाने का मतलब हुआ कि मेंटालिटी को खत्म करना कि हम मतलब जॉब के लिए चाह रहे हैं एक होता नहीं है कि अपनापन का भाव से वर्क करना है हम तो चाहते हैं कि मतलब 0.1% का भी शेयर मिले लेकिन हर एम्प्लॉय को मिलना चाहिए बिल्कुल मिलना चाहिए अपनापन और चाइना से हम लोग को बहुत सारा चीज मतलब सीखते हैं कि वो सब उतना जॉब चक्कर में नहीं रहता है वो सब स्टार्टिंग से ही छोटा छोटा आंख से पता नहीं कैसे कैसे क्या क्या देख कर बना देता है सब उसे मतलब बहुत
तेज होता है सब चाइनीज कम, इस समय बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट करते हैं चाइनीज सब बहुत आगे है। चीज डिस्कस कर लेते हैं, आईपीएल इस बार जो हुआ आई थिंक दर्शक नहीं थे उतने, और जैसा भी हो गया वो डमी दर्शक या जैसे भी करके कर दिया गया, सो डिमांड इतना ज्यादा था कि कैसे कैसे करके कर ही दिया गया आईपीएल। तो अतुल सर आपका क्या राय है इस बारे में, मतलब इतना डिमांड इतना ज्यादा है कि कुछ भी करके करें कर ही देंगे आईपीएल राइट? सर वो डिस्कनेक्ट हो गया। ओके क्या, अच्छा उज्जवल तुम क्या बोलते हो बताओ। सर धंधा चल रहा होता है सर सबका, मतलब आईपीएल से अभी देखिए अन अकेडमी, मतलब पहले आई थिंक फर्स्ट स्टार्टिंग जो स्पॉन्सर मिली थी आईपीएल को वो 200 करोड़ थी, बट राइट नाउ इट्स 2100 रुपीस है, 100 करोड़ नहीं आई थिंक और भी ज्यादा होगा, करोड़ की आई थिंक मिलियंस डॉलर्स। तो मतलब ऐसे ऐसे मतलब कि इतना बढ़िया स्पॉन्सरशिप हो रही है, प्लस इतना मिल रहा है तो किसी को खिलाते भी लाते भी होंगे, लाइक सारे मोस्ट ऑफ द मैचेस आर बंद हो रहे थे, आईपीएल जबरदस्ती पेंडेमिक के टाइम पे स्टार्ट किया गया, क्यों किया गया, खिलोंगे स्पॉन्सर करते हैं इवेंट देखते हैं, दैट्स व्हाई। करेक्ट करेक्ट, तो ये एक और दूसरा एग्जांपल आया खरीदने का, सारे स्पॉन्सर्स अगर पैसा आपने ले लिया है, अगर आपने इवेंट नहीं किया उसके बाद तो सारे स्पॉन्सर को पैसा वापस करना पड़ेगा, और पैसा तो हो सकता है आधा खा भी गए होंगे बहुत सारे चीजों में, तो अब तो वापस कर नहीं पाएंगे, इट्स नॉट एन ऑप्शन। सर आप बताइए कुछ बोलना चाहिए। तो इसी पे मैं एक स्पोर्ट्स का बिकने वाला चीज हो गया, स्पॉन्सरशिप लेके बिक गया वो लोग, वो पूरा टीम बिक गया। हाँ स्पोर्ट्स का ही एग्जांपल लिख देता हूँ, अमेरिकन जो जंगली फुटबॉल है जिसमें कि लोग जानवर के तरह से लाते हैं, जो सबसे बड़ा प्रॉफिटेबल बिजनेस है स्पोर्ट्स का, क्या बोलते हैं सुपर बॉल एक साल में एक होता है, वर्ल्ड कप से भी ज्यादा, ओलंपिक से भी ज्यादा उसमें पैसा लगता है। तो सुपर बॉल में होता क्या है, सुपर बॉल का जो में जो खेलने वाला जो सबसे बड़ा जो होता है क्वार्टरबैक जो प्लेयर होता है ये उसमें फुटबॉल में, और सिमिलरली बास्केटबॉल में भी जो होता है एनुअल टूर्नामेंट, तो मिली उनका ऑक्शन होता है, बोली लगता है कि इतने इतने मिलियन डॉलर में इतने करोड़ में, लेब्रन जॉम्स बहुत बड़ा बास्केटबॉल प्लेयर है तो उसका बोली लगता है, सॉकर में लगता है, तो सेम चीज क्रिकेट में भी बोली लगता है, लेकिन ज्यादातर स्पोर्ट्स में बोली ही लगता है। लेकिन सेम चीज फिल्म में भी होता है, फिल्म में भी बोली लगता है कि आज ये अमिताभ बच्चन का इतना रेट है, शाहरुख खान का इतना रेट है, सबका रेट होता है, और स्पोर्ट्स में हो गया, फिल्म में हो गया, और तीसरा एक चीज है कॉर्पोरेट वर्ल्ड में, कॉर्पोरेट वर्ल्ड में बोली लगता है कि भैया ये बहुत बड़ा सीईओ है, सुंदर पिचाई है, सत्ता ने डेला है, तो उनका रेट ये चल रहा है, उनको स्टॉक में इतना इक्विटी भी चाहिए होगा, और प्लस उनको आप 50 करोड़ का 100 करोड़ का सैलरी भी चाहिए होगा। तो बोली तो सबका लगता है बिजनेस में, कॉर्पोरेट वर्ल्ड के सीईओज का भी लगता है बोली, स्पोर्ट्स के हीरोज का लगता है, फिल्म के हीरोज का लगता है, म्यूजिक में लगता है, लता मंगेशकर का ये रेट है और अभी कुमार सानू का ये रेट है, तो सबका रेट तो धंधा, सबका धंधा प्राइस है, धंधा है, विजिबल हो या इनविजिबल हो, इनविजिबल हो या इनविजिबल हो, कहीं कहीं पे इनकाइंड मिलेगा कि हम आपको प्राइस नहीं अनाउंस करेंगे बट बदले में बहुत सारा पर्क देंगे, जैसे कि मान लीजिए कि मोदी जी, तो मोदी जी आप हमारे इस कार्यक्रम में आए, नरेंद्र मोदी जी, मान लीजिए योगी जी या कोई भी नेता है, मान लीजिए ममता बनर्जी भी कोई भी, तो ये आपका धंधा, आपका रेट ये है, आप हमारे इस इवेंट में आइए एज चीफ गेस्ट रहेंगे, आपको खिलाएंगे पिलाएंगे, मतलब कि आपको फ्लाइट व्लाइट सब देंगे, रहना इनका वीआईपी देंगे आपको, अच्छा से माला भी पहुंचाएंगे, लेकिन बदले में आपको कुछ मिलेगा, तो कहीं कहीं पे इनकाइंड होता है, जैसे कि अभी बंगाल इलेक्शन का हम एग्जाम्पल देते हैं, तो सौरव गांगुली का भी एक धंधा में रेट लग गया कि आप बीजेपी बोले कि अच्छा आपको मुख्यमंत्री बनाएंगे तो आप हमको बंगाल में सीट दिलाइएगा, तो हर आदमी का प्राइस होता है, और जो आपने विशाल जी ने बोला ना कि कहीं कहीं पे विजिबल प्राइस होता है, कहीं कहीं पे इनविजिबल हो जाता है। ओके ओके, सो आई थिंक वी हैड अ इंटरेस्टिंग डिस्कशन एंड वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम नाउ, सो विल एंड नाउ, ठीक है। सो आई थिंक आईपीएल को फिर कभी और चीजों में स्पॉन्सरशिप को, अरे सर आप आधा घंटे में खत्म कर दे रहे हैं भाई, क्या मतलब सिनेमा थोड़ा कम दिखे लोग बोर नहीं होते। अब विशाल सर आई थिंक ट्रेलर दिखा के हम लोग को ललचा दे रहे हैं बस, अभी मूवी बाकी है। गुड नाइट, गुड नाइट, गुड नाइट, गुड नाइट।